बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आई एम हिना सुहेल एंड यू आर वाचिंग माय यूट्यूब चैनल हिनाज़ हेवन, मेरा घर मेरी जन्नत में आप सबको खुशामदीद। तो व्यूअर्स कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। व्यूअर्स आज की वीडियो है मेरी सैमसंग ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन को लेकर। मैं आपको बता दूं ये कोई स्पॉन्सरशिप नहीं है और ये मैं अपनी तरफ से रिव्यू देती हूँ डिफरेंट कंपनीज के जो मेरे एक्सपीरियंस से गुजरते हैं। सिर्फ हायर मेरे पास वॉशिंग मशीन है कंपनी की, इसलिए मैं उससे रिलेटेड ट्यूटोरियल देती हूँ। मेरे पास डिफरेंट कंपनी की वॉशिंग मशीन नहीं होती तो मैं उनसे कुछ सीन से रिलेटेड जो है वो हेल्प लेते हुए मैं आप सबकी मदद करती हूँ। आप अपने चैनल पर जाके वीडियोस देख सकते हैं। आपको डिफरेंट कंपनी से रिलेटेड फंक्शन उससे मैनुअल सेटिंग के बारे में बहुत सारे ट्यूटोरियल मौजूद हैं। तो आज हम जो बनाने जा रहे हैं वीडियो, आज की वीडियो में हम सैमसंग ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन की से रिलेटेड जो है ट्यूटोरियल हम बनाएंगे। अच्छा व्यूअर्स, आप सैमसंग ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन के कुछ सीन जो है आपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसमें ब्लैंकेट वॉश करने का जो है मैनुअल सेटिंग की गई है कि ब्लैंकेट वॉश किया जा रहा है और आप देख सकते हैं कि ब्लैंकेट वॉश करते ही ऑटोमेटिकली टाइम सिलेक्ट हो गया है वॉशिंग मशीन के अंदर और इसमें वॉश, रिंस और स्पिन तीनों साइकिल सिलेक्ट हो चुके हैं और वाटर लेवल सिलेक्ट किया गया है। और उसके बाद स्टार्ट का बटन जस्ट आपने प्रेस किया है और आपने इसके अंदर आपने देखा कि वॉशिंग मशीन ने पानी लेना स्टार्ट कर दिया है। आप इसका वॉश सेक्शन बढ़ाने के लिए क्या करेंगे, आप इसके रिंस और स्पिन के बटन को दोबारा प्रेस करेंगे। अगर उसकी राउंड अबाउट जो ब्लू लाइन है वो ऑफ हो जाएगी तो इट्स मीन्स जस्ट वॉश होगा। आप इसको भी उसी तरीके से यूज़ कर सकते हैं वॉशिंग मशीन को, जैसे मैं अपनी हायर ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन आपको दिखाती हूँ कि उसमें भी एक छोटा सा लाइट का ऑप्शन आता है। जब आप कोई सिलेक्ट करते हैं ऑप्शन तो वॉश ऑनली करेंगे तो वो लाइट जस्ट वॉश पर होगी। अगर रिंस वॉश एंड रिंस करेंगे वाटर रिजर्व के दौरान तो आपको जस्ट वॉश और रिंस पर लाइन मिलेगी। अगर आपने स्पिन ऑनली करना है तो स्पिन ऑनली पर लाइट मिलेगी। ठीक ऐसे ही आप सैमसंग ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में भी कर सकते हैं। इसमें अगर आपने वॉश ऑनली रिपीट करना है साइकिल तो आप रिंस और स्पिन को आप ऑफ कर देंगे। जब आपका उसका दोबारा बटन प्रेस करेंगे तो वो ऑफ हो जाएंगे ऑटोमेटिकली और आप जो है जस्ट वॉश को रिपीट कर सकते हैं। फिर उसके बाद आप वाटर रिजर्व करना चाहते हैं तो सैमसंग में एक्वा सेफ या एक्वा प्रिजर्व की नेम से आपको ऑप्शन मिलता है, क्योंकि एक्वा मीन वाटर। अगर वाटर रिजर्व के नाम से आपके पास ऑप्शन नहीं है तो एक्वा सेफ या एक्वा प्रिजर्व की नेम से आपको वॉशिंग मशीन में ये ऑप्शन मिल सकता है इजीली। तो आप रिंस के बाद जो है वो कपड़े आप बाहर निकाल कर उसके अंदर दोबारा से डिटर्जेंट डालकर आप और कपड़े वॉश कर सकते हैं। ये ऑप्शन उन लोगों के लिए है जो समझते हैं कि सेफ वाटर सेफ अर्थ, यानी कि पानी की बचत करना भी उतना ही जरूरी है। जरूरी नहीं है कि आप जैसे ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में पानी जाया ही करें। जो पानी से प्यार करते हैं, उसकी अहमियत को समझते हैं तो वो वाटर रिजर्व ऑप्शन जरूर यूज करते हैं। ठीक उसी तरीके से आप स्पिन ऑनली भी इस सैमसंग ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में यूज कर सकते हैं। इसमें फिर कपड़ों को नील देना, माए देने का तरीका सेम वैसा ही होगा जैसे मैं अपनी वीडियो में हायर ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में सिखाया था। तो आप बिल्कुल उसी तरीके से इसमें भी यूज कर सकते हैं। वॉशिंग मशीन को पॉज किया, पॉज करने के बाद आप उसका टॉप लोड का आप खोलें और उसके अंदर इसके अलावा मैं नील और माया देने का तरीका टॉप लोड वॉशिंग मशीन में भी बता चुकी हूँ। आप जाके आप वो भी देख सकते हैं, मेरे चैनल पे आपको मिलेंगी जरूर। तो व्यूवर्स ये थी आज की वीडियो मेरे सैमसंग ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन के व्यूवर्स के लिए कि उनको मैनुअल सेटिंग की थोड़ी सी गाइडलाइन मैंने दे दी है। आप इससे रिलेटेड अगर आप करना भी चाहते हैं तो आप मेरी उसी सारी वॉशिंग मशीन की वीडियो से रिलेटेड हेल्प ले सकते हैं, इजिली आपको मिल जाएगा। अगर मेरे पास, मैं कोशिश करूंगी अगर मैं डेमो दे सकी सैमसंग ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन का तो मैं जरूर दूंगी। फिलहाल आप इससे थोड़ी सी गाइडलाइन मिल जाएगी, आप लोग को थोड़ी सी हेल्प मिल जाएगी। और अगर आप इसमें सैमसंग ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में कुछ और हेल्प चाहते हैं या कुछ और गाइडलाइन चाहते हैं तो आप जरूर हमें कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया व्यूवर्स। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिए ताकि आप मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो से अपडेट रहें। वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।